ये है मोमो, एक ऐसा बिल्ली जिसे लगता है कि वो एक अलार्म घड़ी है। हर सुबह ठीक 6 बजे मोमो अपने इंसान के सीने पर कूद जाती है और फिर शुरू होता है उसका म्याऊ साउंड सिस्टम। पहले हल्की म्याऊ, फिर तेज म्याऊ और फिर चेस्ट पर ऐसे गूंदना जैसे पिज्जा का आटा गूंद रही हो। एक दिन उसके इंसान ने सोचा, नहीं, आज मैं सोने का नाटक करूंगा। लेकिन मोमो भी कोई आम बिल्ली नहीं है। उसने निकाला अपना सीक्रेट हथियार, एक गीला टॉय माउस, और उसे आकर सीधे उसके चेहरे पर गिरा दिया। बंदा एकदम झटके से उठ गया और मोमो ऐसे घुर घुर कर रही थी जैसे कह रही हो, अलार्म सफल, आपका स्वागत है। और ऐसे मोमो बनी अपने घर की एम्प्लॉय ऑफ द मंथ।